हम किसी भी पैकेट को खोलने के बाद मार्केट जैसा सील पैक कैसे कर सकते हैं वो हम आज इस वीडियो में देखेंगे। हम क्या करते हैं, नॉर्मली कोई भी पैकेट को यूज़ करते हैं और उसको इस तरीके से फोल्ड करके एक रबर बैंड लगाकर रख देते हैं, जिससे ये थोड़े ख़राब हो ही जाते हैं क्योंकि इसमें एयर वगैरह चली जाती है, तो जिससे ये ख़राब हो जाते हैं। तो आज हम देखेंगे कि कैसे हम इसको मार्केट जैसा जो पैकेट होता है ना, सील पैक, वो करेंगे। तो इसके लिए एक चिमटा लीजिए और उसको गैस पर थोड़ा सा गर्म कीजिए और एक छोटा सा पीस आप यहाँ पे फॉइल पेपर का लीजिए और जहाँ पर आपको पैक करना है वहाँ पर कुछ इस तरीके से लगा दीजिए। उसके बाद जो चिमटा हमने गर्म किया था ना, उसको ऊपर से इस तरीके से हमें दबाते हुए, प्रेस करते हुए करना है, जिससे ये जो प्लास्टिक है दोनों, उसका जो माउथ है वो आपस में चिपक जाएगा और हमारा जो पैकेट है वो एकदम मार्केट जैसा सील पैक हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो इसको ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा। उम्मीद करती हूँ ज़रूर टिप पसंद आई होगी।